In today's episode, we will see how to write the CSS in different ways. External CSS, internal CSS, and inline CSS. How to write the external CSS? Before going to understand the external CSS, let's discuss the internal CSS first. So here we have the H1 tag, right? And the paragraph tag inside this body tag. If you notice here, we have used the style tag inside the heading, right? Inside style tag we have the styles given to these selectors. This body is called as selector, this H1 is called as selector. So when we run this web page, what happens is it will check for the body selector. This body will take the background as red. Similarly here, H1 selector will be selected inside this body tag. So wherever H1 is present, that will be given this style color and margin left, right? So this is how CSS works. Writing the CSS inside the HTML file is called as internal CSS. This style is written inside this HTML file, right? This is one HTML file, .html file. Inside this HTML we have this style, that's why it is called as internal CSS. What is inline CSS? Here we have written the H1 tag, but the style is written inside this H1 tag only. So this style is called as an attribute, and these are called as values, and this is called as property, and this is called as value. Using the style attribute inside the tag is called as inline CSS. What is external CSS? Suppose here you have one HTML page. Inside this HTML page, there is no CSS written using the style tag. The style tag is written in some other file. So to connect these two files, this is HTML page and this is your style page. To connect this, we have to use this link rel as style sheet and the path of the file where it is stored. So let me show you this in practical, how to use this. For that we have to open the Visual Studio Code. Let's open this. Okay, here we have the basic structure of HTML, right? Let's create one paragraph here. This is paragraph. Now here, if I run this page, what will happen? Let's run this first. This is paragraph. Now what I want is, I want to give the color to this paragraph. I want to give the color to this paragraph using external CSS. Using inline CSS, we can use this way, color as red. Okay, so this is a way for writing the inline CSS inside the tag. Let's run this now. You can see the red color is applied. If I don't want to use the inline CSS, I will use the internal CSS as well. Color as red. But how? Inside head tag, we have to apply the style tag. Like this. So this is way of writing the internal CSS. Let's run this. You can do this as well. Now, if I don't want to write this inside my HTML file, what I will do is, now let's see the output. This is a paragraph, this is a black color because there is no styling present here. Now what I will do is, go here to your project directory. Here you have the new file, right? New file, and give file name as external.css. So make sure you add the .css extension here. Now here we will apply the style. I will use paragraph selector and color as purple. Okay, or we can use the green color, simple. Now we have to connect both these files. So for that, as I have shown, you have to use the link rel is equals to style sheet and href is equals to the name of your external file, external.css, like this. Now if you run this, the color of this text is changed to green. How it is happening? The entire code of CSS is written inside this file, right? Now what happens is, when we write this line, all the CSS code, this entire CSS code will be written here, but we cannot see that. That will be visible only to the browser who is running this HTML, right? Similarly, if I write heading tag here, this is heading one here. If I write the CSS for that as well,
you can use this as well, right? It will check for h1 selector inside this file, where is h1, and assign the color as purple. Let's run this. See, you can assign multiple CSS styles as well. For example, if you want to add some internal style as well, you can do that even if the external style sheet is present. Here, if I want h1 should be of color red, but if you notice here inside this file, we have the h1 color as purple, and inside this HTML file, which color is we have given? Red. So what will be the final output of this h1? This will be this red, because this is written inside this. Then that's why internal CSS will get more preference than external CSS. Similarly, if I write style is equals to here and color it as brown, so which color will be added? This purple, this red, or this brown to this h1? So the brown will be selected color, because this is more close to this h1. More closer the style, more preference will be given to that, right? If I run this now, brown color will be added. I hope you got the basic understanding of inline, external, and internal CSS. Let's discuss about CSS selectors. So here we have 5 type of selectors: simple selectors, combinator selectors, pseudo class selectors, pseudo element selectors, and attribute selectors. Now, what basically are these? So let's discuss our first type, simple selectors. So we have the ID and class, right? While creating our first project, we have seen the class attribute, right? So let's discuss this in practical so that you get better understanding about ID and class. So simple selectors have ID and class. Let's see. If I write h1 here like this, this is heading 1. Okay, so we have the heading 1 here. What we will do is we will assign the style tag here, and inside this h1 tag we will use the class attribute like this, heading 1. Okay, so we have assigned the class name to this heading tag. Now inside the style tag here, we have to use a dot. Whenever there is a class, there will be a dot and the name of the class, heading 1, and the curly brackets, right? Now what happens is, whenever the class name with this dot and this heading name will be appear like this, the style of that will be changed to this color, yellow, or we can give it as pink, like this. Similarly, if I use heading, this is heading 2, and let's give it heading 2. And to change the style of this heading 2, either I can use the class attribute or I can use the ID attribute as well. I will give it name as heading 2. And inside the style tag here, what we have to do is use the hash. Whenever there is ID, you have to use the hash and the name of the class. So what is the name of the class? It's heading 2, and the brackets here like this. So here, if I give the color as brown, you can see the color is changed to brown here. We have these two simple selectors, class and ID. I hope you got the understanding of these two selectors. Whenever we have class, use the dot, and whenever we have the ID, use the hash. If I give it the same name like this, so do you get some confusion? If we give it same name, heading 1 here as well and here as well, now which style will be selected for which element? So whenever there is a dot with the name, it will be selected as a class, not this. Okay, and whenever we have the hash, this will be selected ID, and the style of this element will be changed, even if the names are same here, like this. Second, we have the combinator selectors. Now combinator selectors have subcategories. You can name it as descendant selector, which is denoted by space. Child selector is denoted by this symbol. Adjacent sibling selector is denoted by this plus symbol, and forward general sibling selector is denoted by this.
Now don't get confused while getting these names. These names are very difficult, but while using this in practical, these are very simple. Let's discuss the descendant selector. So descendant selector matches all the elements that are descendants of a specified element. Now what does that mean? Here we have div tag inside HTML, and inside that div tag we have a paragraph tag. All the paragraph tag inside this div will get the background color as yellow, but the element should be descendants. Now what does that mean? Let's run this in practical. If I create a div here and one paragraph, this is a paragraph one. Okay, similarly we will create one more paragraph and I will write it as this is a paragraph two. Here if I write a style tag, internal style for a div p, and give it as a background color green like this, we will do it as yellow. What is happening here is all the div tag with paragraph will get the background color yellow by using this descendant selector. So as you can see here, we have the space between the selectors. This is div and this is p. Now what happens if I write a paragraph here after the div? This is a paragraph 3, but this is also a paragraph, but this paragraph is not getting changed with yellow color. Why? Because this is outside the div. We want only div. If I remove this div, it will select all the paragraphs. This paragraph as well, this paragraph as well, and this one as well. But if I write a div here, whenever we have the div, only that paragraph will be changed, not outside the divs. Inside this div only. So if I create one more tag inside this div tag, like section tag, this is also getting the yellow color because this is inside this div. So that's working, right? Similarly, we have the child selector. Child selector selects all the elements that are children of a specified element. Only the children of div will get the background color. What does that mean? If I remove this space with this symbol here, you can see now this paragraph color is changed now. Previously in descendant selector, the color was same here, right? Why? Because inside div, whenever there is a p, no matter where it is, inside other tag as well there is a p, so but that is inside the div, so all the colors will be changed here, right? But if I use the child selector, so only childs will get the advantage here. So this paragraph is the child of this div, this paragraph is also the child of this div, but this paragraph is the child of this section tag. That you need to understand, there is a hierarchy happening. This element is a child of this section tag, this paragraph is a child of this div is a child of this body tag, right? Similarly, we have this paragraph has a parent body, not div. So there is a parent child relationship in creating the HTML tag, so that you need to understand. All the childs of this div will get the background color yellow, not the other ones. So this is child selector. Adjacent sibling selector. So adjacent sibling selector selects all the elements that are adjacent siblings of a specified element. Now adjacent sibling selectors are denoted by this plus symbol. Now what does that mean? If I remove this here, you can see only the paragraph 3 is changed, this paragraph. Why? Because no matter how many paragraphs are inside this div, all these divs will be ignored. Outside this div, this is called as a sibling. So the first sibling will get the advantage of this styling property. For example here, if I write one more paragraph, this is paragraph 4. So this paragraph 4 is not getting the yellow color. Why? Because only the first sibling will get the advantage after this div. Okay, this is a second sibling, so this paragraph will not get that advantage with this adjacent sibling. But if I use
the fourth format, which is general sibling selector. So all the siblings will get the color here. So this is a basic difference. If I use the adjacent sibling selector, only the first sibling will be selected after this div. And if I use this tilde symbol into your keyboard, you can see all the siblings are selected. So that's how this combination of selectors works. Combination of these selectors works. Simple selector, combinator selector. We have seen these two now. Simple and combinator. Simple selector includes ID and class. Class is represented with dot and ID with hash. Combinator selectors are denoted by space, greater than symbol, plus and this tilde symbol. So forward general sibling selector means it will select all the elements like this. And if I use plus, it will select only first sibling. And if I use this child, so only child elements will be selected. So this div has these two childs, and this paragraph is a child of this section, so this will not get the advantage. And if I use the space, it will select all the paragraph no matter where they are. So that's the basic difference. Now the third type of selector is pseudo elements. Now what does that mean? Here you can see the styling is different here. For example, here inside paragraph we have multiple lines. So if I want to change the CSS of only first line, we can use this. And before that we have this pseudo selector like this. This is a symbol which you need to add two times colons. Similarly, if you want to change the style of first letter only, you can use this first letter. So let's see this in practical so that you get better understanding. Let me remove this first. If I write paragraph tag here, or let's see heading tag. This is heading, or better will be paragraph, because we have multiple lines. This is para 1, this is para 2. And if I add a break here like this, so we have two paragraphs here, right? Now if I want to change the color of this, I will give it as red, but I want to change the color of only first line. So for that purpose, add colon two times and write first line like this. Okay, so spacing is not working, right? We have to manage this. Be careful while writing this. So first line, and with this selector you can see only first line color is changed. If I want only first letter, that also I can see only first letter color is changed here. So that's how you can achieve this using the pseudo elements. Similarly, we have before and after. So before content will be add me before. So for that we have to see this in action. If I want to add some content dynamically, like while running the web page I want to change the content, I can use this before. And I will add the content. This is before. Here you can see before paragraph this is getting added. This content is getting added here, right? And if I use the after tag here, this you can see after this paragraph this content is getting added here like this, after tag. If I add the space here, you can see after the paragraph this is getting added. This is how this content works. One more thing we will see. We have seen how to add the links into the HTML using the A tag, right? For example, we have used forgot password. And if I use the HR here, it will give it as link. Now here, if I use this pseudo element like this, I want font size to be 32 pixel like this. When it will hover, so by using this hover property, whenever I bring a cursor to this, the size of this is getting changed here like this.
the size of this is getting changed. Whenever I hover over this, the drop down is coming here, right? Similarly, you can achieve that using this hover, right? You can do it in any, like for example, if I use this paragraph here and I will give it its paragraph. So you can use it on any HTML element as well. Even if I use a class here like para, and for using the class you have to add the dot and this, so this will be applied to this. And if I add one more para here, this is paragraph para 2 and this is para 1, like this. Now only the first paragraph will get the advantage of this hover effect, but the second paragraph is not getting the effect. Why? Because we have assigned the style to this class element only, to this specific paragraph, not to this paragraph. I hope you are enjoying the episode and getting more deep insights about the CSS. आज के एपिसोड में हम लोग CSS की और प्रॉपर्टीज के बारे में स्टडी करेंगे. और पिछले लेक्चर में हमने ये स्टडी किया था कि किस तरीके से हम इंटरनल इनलाइन एंड एक्सटर्नल CSS को ऐड करते हैं, राइट? इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे और ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज़ है CSS में जो जनरली यूज़ की जाती है वेबसाइट बनाने में. तो CSS की एक ओवरफ्लो प्रॉपर्टी है जो वाइडली यूज़ की जाती है, राइट? तो इसमें ओवरफ्लो प्रॉपर्टी की बहुत सारी वैल्यूज़ है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सक रहे होंगे कि यहाँ पर विजिबल भी है, हिडन भी है, स्क्रोल भी है, यहाँ पर भी स्क्रोल है, यहाँ हिडन है, ठीक है? तो इसका मतलब होता क्या है, इसको समझने के लिए हम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल लेते हैं एडिटर पे, ठीक है? यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ कोर्सिफाई का वेब एडिटर, ठीक है? ये हमारा एडिटर ओपन हो गया. हम क्या करेंगे, एक डिव बनाएंगे, उस डिव में हम हेडिंग दे देंगे, ठीक है? और इस डिव को मैं स्टाइल दे देता हूँ, क्लास हम दे देंगे इसे डिव वन, ठीक है? अब इसकी स्टाइल सेट करने के लिए हमें हेड में स्टाइल क्रिएट करना पड़ेगा, और क्योंकि यहाँ पे क्लास यूज़ किया गया है तो हम डॉट यूज़ करेंगे. और व्हाट इज़ द क्लास नेम, डेव वन. तो मैं यहाँ पे डेव वन यूज़ करके यहाँ पे मैं उसको बैकग्राउंड कलर दे दूँगा, बैकग्राउंड में उसको रेड दे दूँगा, ठीक है? और इसको मैं विड्थ दे दूँगा 320 पिक्सल. विड्थ अभी इतनी हो गई और इसको मैं हाइट फिक्स कर दूँगा 120 पिक्सल दे देते हैं इसको, ठीक है? अब इस डिव में हम और हेडिंग्स ऐड करते हैं. तो अभी आप नोटिस करेंगे कि यह डिव की साइज़ तो इतनी चाहिए, राइट? 120 हमने असाइन कर दी, पर यह उस डिव के बाहर जा रहा है. तो इसे हम कैसे हैंडल करें, उसके लिए यूज़ किया जाता है ओवरफ्लो हिडन. ये हमारे डिव से ओवरफ्लो हो गया, राइट? तो हमें इसको हाइड करना है जो भी ओवरफ्लो में है. तो इस तरीके से ये सिर्फ उतना ही पार्ट दिखाएगा जितना उसकी हाइट है. लेकिन अगर मुझे वो देखना है कि इसमें और क्या क्या है, और जो कंटेंट हमने यूज़ किया है ये दो हेडिंग्स एक्स्ट्रा की, ये कैसे हम एक्सेस कर सकते हैं, तो उसके लिए हम देंगे स्क्रोल. तो इससे क्या होगा, यहाँ पे एक स्क्रोल बार आ जाएगा जिससे कि हम स्क्रोल कर सकते हैं चीज़ों को. और अगर हम इसको हिडन कर देंगे तो ये स्क्रोल नहीं होगा लेकिन हाइड हो जाएगा, ठीक है? और अगर मैं इसमें विजिबल यूज़ करता हूँ तो जो हिडन मटेरियल है, जो ये हेडिंग्स थी कंटेंट, ये विजिबल हो जाएंगी, ठीक है? अब एक और प्रॉपर्टी थी ओवरफ्लो एक्स स्क्रोल. तो जिस तरीके से देख रहे हैं ना हम लोग कि यहाँ पे एक स्क्रोल बार आ गया है, वैसे ही अगर हमारा ये जो कंटेंट है ये अगर विड्थ में, मतलब यहाँ से लेके पूरा एंड तक, यहाँ तक अगर फुल हो जाता है तो यहाँ पर भी एक स्क्रोल बार आ जाता है. तो इसको समझने के लिए सपोज मैं 100 पिक्सल देता हूँ, तो देख रहे होंगे कि यहाँ पे ना एक स्क्रोल बार ऐड हो गया, राइट? और यहाँ पे ओवरफ्लो वाई ये हो गया और ओवरफ्लो एक्स एक्सिस पे ये हो गया, ठीक है? तो इसे बोलते हैं ओवरफ्लो एक्स एंड ओवरफ्लो वाई स्क्रोल. तो हम दोनों भी असाइन कर सकते हैं इस तरीके से. तो ओवरफ्लो स्क्रोल जनरली यूज़ करते हैं जिसमें दोनों आ जाते हैं, तो ये बेटर अप्रोच है. ये होता है ओवरफ्लो प्रॉपर्टी CSS का. उसके बाद में हमने ये देखा था डिस्प्ले प्रॉपर्टी क्या होता है. एक बार मैं फिर से इसके बारे में बता देता हूँ क्योंकि ये बहुत सी जगह पर यूज़ किया जाता है. तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, क्लास की जगह अब हम आईडी यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आईडी है तो मुझे यहाँ पे हैश देना पड़ेगा, ठीक है? अब मैं क्या करूँगा कि इसको मैं डिस्प्ले अगर कर देता हूँ नन, तो ये हो जाएगा गायब, यहाँ पर कुछ भी नहीं है विजिबल, राइट?
लेकिन अगर मैं डिस्प्ले ब्लॉक कर देता हूँ तो वो इस ब्लॉक को यहाँ पे विजिबल कर देगा इस तरीके से। तो डिस्प्ले की प्रॉपर्टीज़ है ब्लॉक, एक है नल जिससे वो गायब हो जाता है, हाइड हो जाता है, एक है इनलाइन ब्लॉक। अब ये इनलाइन ब्लॉक क्या होता है इसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ कि यहाँ पे जैसे अब हेडिंग्स है ना, सारी हेडिंग न्यू लाइन में आ रही है। अगर मैं इस बॉक्स की साइज़ और बड़ी कर देता हूँ तो आपको क्लियरली विजिबल होगा कि हर हेडिंग है ना दूसरे लाइन में आती है। ऐसा क्यों? अगर मुझे ये दो हेडिंग साइड बाय साइड चाहिए तो क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट हर एलिमेंट HTML का ब्लॉक प्रॉपर्टी लेके बैठता है। जैसे इस वाली हेडिंग है ना, तो इस हेडिंग टैग को इन बाय डिफ़ॉल्ट ब्लॉक असाइंड है, डिस्प्ले ब्लॉक। तो उससे क्या होगा, ब्लॉक से ये पूरा जितना भी विड्थ है ना, ये पूरा लेगा स्क्रीन का, इस एलिमेंट का पूरा ये विड्थ लेगा, तो इसीलिए डिस्प्ले ब्लॉक हो जाएगा। लेकिन हमें क्या करना है, हमें उसको सिर्फ इतनी स्पेस देनी है कि जितना वो है, मतलब इतनी हेडिंग है तो उसको इतनी हेडिंग मिलनी चाहिए, इतना पूरा जो ये है यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा स्पेस क्यों ले वो, राइट? इतना तो हमारा ब्लैंक हो जा रहा है ना, फिर उसकी जगह पे ये हम यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं, पर यहाँ पर तो ये पूरा ही ब्लॉक ले लेते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। तो उसके लिए यूज़ करते हैं H1 को मैं डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक कर दूंगा। तो उससे क्या होगा कि जितना ज़रूरत है उतनी ही हेडिंग लेगा, उतनी ही स्पेसिंग लेगा, बाकी सब छोड़ देंगे। बैकग्राउंड अगर इसको येलो कर देता हूँ मैं, तो आपको समझ में आएगा कि सिर्फ इतना ही पार्ट को वो असाइंड हुआ। अगर मैं इसको ब्लॉक कर देता हूँ, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ब्लॉक है, तो आप देख सकते हैं कि पूरी विड्थ लेता है वो। ये फ़र्क होता है ब्लॉक में, ये फ़र्क होता है हमारा ब्लॉक में, इनलाइन ब्लॉक में और नन में, ठीक है। आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा होगा ओवरफ्लो प्रॉपर्टी कैसे यूज़ करते हैं, डिस्प्ले प्रॉपर्टी का मतलब क्या है। अब ये फ्लोट लेफ्ट राइट और नन क्या है, फ्लोट प्रॉपर्टी से हम लोग एलिमेंट्स को शिफ्ट कर सकते हैं, हमें किस जगह पे पोजीशन करना है उस एलिमेंट को, तो वो कैसे करते हैं वो उसका एक एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे। जैसे यहाँ पे अब मैं इसको हटा देता हूँ फिलहाल, इसको अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ना हेडिंग को कि फ्लोट राइट हो जाना, तो क्या होगा, ऑटोमेटिक ये, जैसे इसको मैं फ़िलहाल रिमूव कर देता हूँ, फ्लोट राइट, तो एक ही एलिमेंट अगर मैंने रखा ना, तो ये देखो आप यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट पोजीशन पे था वो, पर अभी उसने ना राइट पोजीशन वहाँ पे टेक ऑफ कर ली। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं अगर आपको चेंज करना है पोजीशन का एलिमेंट। जैसे यहाँ पे ये नया टैब है ना, तो ये जो एलिमेंट्स है ये मैंने फ्लोट राइट कर दिया, तो ये राइट साइड में आ गए। अगर इसको मैं लेफ्ट कर देता हूँ तो ये लेफ्ट में आ जाएगा, और फ्लोट नन से तो बाय डिफ़ॉल्ट नन ही रहता है वो, ठीक है। तो ये फ़र्क रहता है फ्लोट, या आप कोई भी एलिमेंट पे असाइन कर सकते हैं। जैसे पैराग्राफ भी बनाया मैंने, तो पैराग्राफ को भी अगर मैं बोलूँगा ना फ्लोट राइट, तो वो पैरा भी राइट साइड में आ जाएगा, और बाय डिफ़ॉल्ट वो लेफ्ट में ही रहता है। लेकिन अगर आपको स्पेसिफिक असाइन करना है तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है फ्लोट प्रॉपर्टी। उसके बाद में आता है पोजिशन प्रॉपर्टी। अब ये बहुत कॉमन है, एब्सोल्यूट और रिलेटिव यूज़ किया जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे डेफिनेशन में देख सकते हैं कि एब्सोल्यूट लुक्स फॉर द नियरेस्ट ओरिजिन पॉइंट टू मूव एंड रिलेटिव लुक्स फॉर द सेल्फ पोजीशन टू मूव, ठीक है। अब इसको समझने के लिए ना हम क्या करेंगे, चलो एक काम करते हैं, ये एक डिव है और ये एक हेडिंग है, ठीक है। पोजीशन प्रॉपर्टी को समझने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास एक डिव है, ठीक है, रेड कलर का, उसमें हेडिंग है, तो हेडिंग को मैं पहले कलर दे देता हूँ ताकि हमें पता चले कि हेडिंग है कहाँ पे। तो इसको मैं असाइन करूँगा बैकग्राउंड येलो, ठीक है, और इसको मैं डिस्प्ले इनलाइन कर देता हूँ पहले से ही, ताकि जितनी स्पेस चाहिए उतना ही उसको ले, डिस्प्ले इनलाइन। अब मुझे क्या करना है कि इस हेडिंग को है ना, यहाँ से ये बहुत कनेक्टेड है इस रेड बॉक्स से, तो इसको मैं थोड़ा राइट साइड में शिफ्ट करना चाहता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा, राइट साइड मतलब पूरा राइट नहीं, थोड़ा सा मुझे यहाँ पे स्पेसिंग चाहिए। तो अब मेरे पास दो तरीके हैं, या तो मैं उसमें इस तरीके से भी कर सकता हूँ, मार्जिन लेफ्ट करके 20 पिक्सल दे दूँगा तो आ जाएगा, या फिर मैं पैडिंग भी अगर दे दूँ तो पैडिंग और मार्जिन का डिफरेंस भी मैं आपको समझा देता हूँ कैसे रहता है। कि जैसे आपने देखा कि जब मैंने पैडिंग यहाँ पे दिया है ना, इस जगह पे जब भी मैं पैडिंग दूंगा, तो वो ये जो ऑलरेडी क्रिएटेड येलो बॉक्स है ना, इसके अंदर कितनी स्पेसिंग देना है वो ये स्पेसिफाई करता है पैडिंग लेफ्ट। लेकिन
अगर मैं इसी के नीचे अगर मार्जिन लेफ्ट भी दे देता हूँ ना, जैसे 20 पिक्सल, तो आप देखेंगे अगर मैं यहाँ 30 देता हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे ये मार्जिन में मैंने दिया ना, तो इस ये पूरे येलो बॉक्स को इसने 30 पिक्सल स्पेसिंग दिया लेफ्ट से, जो मैंने यहाँ स्पेसिफाई किया। लेकिन पैडिंग ने क्या किया, उसी बॉक्स के अंदर उसको 20 पिक्सल स्पेसिंग दिया। वैसे ही अगर मैं पैडिंग को अगर 120 कर देता हूँ, तो आप समझ में आ रहा होगा कि ये जो येलो बॉक्स है ना, यहाँ से लेके वो 120 पिक्सल उसने असाइन किया, यहाँ से नहीं, उसने इस बॉक्स के अंदर से उसको असाइन किया। वही अगर फिर से मैं अगर मार्जिन लेफ्ट दे देता हूँ सपोज़ 120 पिक्सल, तो अब क्या हुआ, जो मार्जिन है ना यहाँ से, वो यहाँ पे असाइन हुई, यहाँ से इस जगह तक ये पूरा 120 पिक्सल हो गया। तो इसको बोलते हैं मार्जिन और पैडिंग। पैडिंग उसी एलिमेंट के अंदर चेंज करता है जो भी स्पेसिंग देना है, और मार्जिन दूर से मतलब बाहर से देते हैं उसको। मतलब बेसिकली मार्जिन है ना एलिमेंट्स को मूव करने के लिए यूज़ किया जाता है, और जो पैडिंग है वो सेल्फ एलिमेंट को, जो ये सेल्फ बॉक्स है उसी के अंदर स्पेसिंग या कुछ करना है तो देने के लिए वो रहता है। जैसे मैंने अभी पैडिंग यूज़ कर दिया ना, तो इसने चारों साइड से पैडिंग ऐड किया, पर सिर्फ इस बॉक्स के अंदर किया, ना कि इसके अंदर। वही अगर मैं मार्जिन अगर 120 पिक्सल सपोज 20 पिक्सल देता हूँ, तो देख सकते होंगे आप कि यहाँ पे ऊपर से भी 20 पिक्सल, यहाँ से भी, यहाँ से भी, तो और यहाँ से भी, तो जितना स्पेसिंग चारों साइड से उसको मिला। आपको अगर इंडिविजुअल असाइन करना है, अगर आप ऐसे करते हैं मार्जिन लेफ्ट 40 पिक्सल, यानी मुझे मार्जिन लेफ्ट साइड से थोड़ी ज़्यादा चाहिए 50 पिक्सल, तो वो इस साइड से 50 देगा, बाकी सब साइड से उसने 20-20 ही लिया। तो इस तरीके से पैडिंग और मार्जिन का डिफरेंस रहता है। अब हम थे पोजीशन पे, ठीक है। अब एक तरीका ये है, एक तरीका ये भी होता है कि अगर मैं उसको पोजीशन एब्सोल्यूट दे दूँ, और अगर मैं लेफ्ट दे देता हूँ 44 पिक्सल, चलो 2 पिक्सल देता हूँ, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, जब मैंने ना पोजीशन एब्सोल्यूट किया इस हेडिंग का, इस हेडिंग को मैंने जब पोजीशन एब्सोल्यूट किया और मैंने लेफ्ट दिया, तो उसने है ना इस रेड बॉक्स को कंसीडर नहीं किया। उसने वेब पेज कहाँ से शुरू होता है, वेब पेज यहाँ से शुरू होता है, राइट। मतलब ये जो बॉक्स है ना, इसको आप वेब पेज कंसीडर कर सकते हैं, ये पूरा ब्राउज़र यहाँ पे रन कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ से वो एलिमेंट शुरू होता है। तो यहाँ से लेके कितनी स्पेसिंग इस बॉक्स को देनी है, उतना इंडिकेशन करता है पोजीशन एब्सोल्यूट उसका। जो अब जैसे मैं एक एग्जांपल की तौर पे समझाऊँ ना, तो ये रेड बॉक्स को मैं बोलूँगा पेरेंट, ठीक है। ये जो रेड बॉक्स है ये पेरेंट, क्यों, क्योंकि ये जो हेडिंग है ना, ये चाइल्ड है किसकी, इस पेरेंट की। तो ये जो डिव है ना, ये पेरेंट कहलाता है, और ये जो उसके अंदर जो भी एलिमेंट्स या टैग्स हम क्रिएट करते हैं वो चाइल्ड हो जाते हैं। जैसे ये जो डिव है, ये वाला डिव, ये चाइल्ड हो जाएगा इस बॉडी टैग का। ये बॉडी है ना पेरेंट है, ठीक है, और इसका पेरेंट कौन है, HTML, जो हमने शुरू में क्रिएट किया है, ये वाला HTML इसका पेरेंट है, और ये बॉडी HTML का चाइल्ड है। अब इस डिव के अंदर मैं जितना भी क्रिएट करूँगा पैराग्राफ, ये सब चिल्ड्रन हो जाएंगे इस पेरेंट के, इस डिव के। और जब भी मैं पोजीशन एब्सोल्यूट दूंगा, उस केस में वो इसको कंसीडर नहीं करेगा पेरेंट को, ये डायरेक्ट वेब पेज जो हमारा मेन पेज है ना, वहाँ से उसको स्पेसिंग देगा, ठीक है। वही अगर लेकिन मैं रिलेटिव दे देता हूँ, तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे स्पेसिंग हेडिंग में, ये देखो इस बॉक्स से कनेक्ट हो गया वो, ये जो हेडिंग बॉक्स है ना, इस बॉक्स, इस रेड बॉक्स से ये कनेक्ट हो गया। तो इसी को ही बोलते हैं रिलेटिव। मतलब क्या, ये जो चाइल्ड है इसका रिलेटिव है, मतलब पेरेंट और चाइल्ड रिलेटिव ही हो गए ना, है ना, तो ये इसका रिलेटिव है, इसीलिए वो इसको कंसीडर किया। वही अगर मैं एब्सोल्यूट दूंगा ना, ये अपने ही तरीके से पेरेंट एलिमेंट को चूज़ करता है, मतलब रिलेटिव के भी आगे, जहाँ से रिलेटिव शुरू हुआ उसके भी आगे, यहाँ से, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा रिलेटिव और एब्सोल्यूट का डिफरेंस क्या होता है। अगर मैं इसको राइट दे देता हूँ इस तरीके से, तो अब आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि इस बॉक्स की कोई वैल्यू नहीं है अगर मैं एब्सोल्यूट दे रहा हूँ तो। इस बॉक्स की मतलब इस रिलेटिव की, इसके रिलेटिव की कोई वैल्यू नहीं है यहाँ पे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि एब्सोल्यूट और रिलेटिव में क्या डिफरेंस है। तो ये होता है पोजिशन प्रॉपर्टी। पैडिंग और मार्जिन का आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि पैडिंग जो है वो सेल्फ एलिमेंट को स्पेसिंग देने के लिए काम आता है, और मार्जिन उस पर्टिकुलर एलिमेंट को मूव करने में काम करता है।
उसके बाद आती है CSS की टेक्स्ट प्रॉपर्टीज़। अब ये प्रॉपर्टीज़ भी बहुत ज़रूरी रहती है समझना। अगर मुझे टेक्स्ट को कलर देना है तो कैसे मैं कलर दे सकता हूँ? तो कलर देने के है ना तीन तरीके होते हैं। कलर प्रॉपर्टी यूज़ करके उसमें हम बेसिक कलर भी लिख सकते हैं। अब बेसिक में क्या आएगा, जैसे मैंने रेड लिख दिया तो रेड कलर आ जाएगा, ब्लू दे दिया तो ब्लू कलर आ जाएगा, या फिर हमको कोई स्पेसिफिक लाइट कलर देना है जो नॉर्मल कलर नहीं है, मतलब कुछ अलग लाइट तरीके से कलर्स बनते हैं, राइट। मिक्स कलर जो हम बोलते हैं ना, वो RGB के थ्रू या फिर हेक्सा डेसिमल की वैल्यू के थ्रू भी हम दे सकते हैं। अब इसका मतलब क्या, तो ये समझते हैं। जैसे अब ये जो हेडिंग है, इस हेडिंग को मुझे है ना कलर देना है। या तो मैं बेसिक कलर दे सकता हूँ वाइट, या फिर मुझे अगर ग्रीन देना है तो मैं ग्रीन कलर दे दूँगा, टील कलर देना है तो डार्क ग्रीन आ जाएगा। लेकिन अगर मुझे कोई स्पेसिफिक कलर नहीं देना है, मुझे कोई शेड देना है उसको, तो मैं क्या करूँगा, एक RGB टूल रहता है, आपको सर्च करना पड़ेगा, कलर पिक आई ड्रॉपर। तो इससे क्या होगा, मैं जहाँ पर भी कर्सर लेके जा रहा हूँ ना ब्राउज़र में, इस ब्राउज़र में जहाँ पे भी मैं कलर कर्सर लेके जा रहा हूँ, तो उसका वो कलर मुझे आइडेंटिफाई करके दे देगा, ठीक है। अब सपोज़ हम कलर लेते हैं ये पिंक वाला, ये जो पिंक कलर है इसको मैं लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया ना उस कलर पे, इस पिक्सल के कलर पे, मुझे दो वैल्यूज़ मिली, एक RGB और एक हेक्साडेसिमल। तो कोई भी वैल्यू आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये वाला यूज़ करते हैं तो यहाँ पे ये लिख दो, हो जाएगा काम, इसको हटाओ। इस तरीके से वो उसने कलर ले लिया पिंक कलर, और इसको अगर मैं वाइट कर देता हूँ ना येलो कलर, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कलर यहाँ पे असाइन हुआ है, ठीक है। वैसे ही अगर मैं हेक्साडेसिमल वैल्यू देता हूँ इसको, तो उससे क्या होगा, यहाँ पे आप देखेंगे पिंक कलर अगर मैं लेता हूँ और ये हेक्साडेसिमल वैल्यू मैं लेता हूँ, यहाँ पे हेक्साडेसिमल वैल्यू दे दिया। तो आप दो तरीके से कलर दे सकते हैं, या तो हेक्साडेसिमल वैल्यू या तो RGB वैल्यू, ठीक है। तो इस तरीके से कलर प्रॉपर्टी का यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी रहती है टेक्स्ट की, अलाइनमेंट। अब टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी एक रहती है, ठीक है। इसमें ये वैल्यूज आप दे सकते हैं, या तो आपको लेफ्ट में चाहिए टेक्स्ट, या राइट में चाहिए, या सेंटर में चाहिए, या जस्टिफाई चाहिए। अब इसका मतलब क्या, तो वो भी एक बार डेमो में देखते हैं, ठीक है। अब मुझे ये जो हेडिंग है, ये हेडिंग को ना मैं यहाँ से टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी असाइन करता हूँ। टेक्स्ट अलाइन मुझे राइट चाहिए, तो ये राइट साइड में आ गया। अगर मुझे सेंटर में चाहिए तो ये सेंटर में आ गया। वही अगर मुझे लेफ्ट में चाहिए तो ये लेफ्ट में आ गया। और जस्टिफाई में क्या होता है, दोनों साइड से वो सेम लेगा, मतलब इसके नीचे अगर मैं कोई हेडिंग डालूंगा ना, तो उसकी हेडिंग की और इसकी अलाइनमेंट सेम हो जाएगी, इस तरीके से वो लेगा, ठीक है। अब समझते हैं कि टेक्स्ट डेकोरेशन क्या रहता है। तो टेक्स्ट डेकोरेशन एक प्रॉपर्टी है जिसमें अगर मुझे अंडरलाइन करना है टेक्स्ट को, तो हम कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही एक रहती है स्ट्राइक लाइन थ्रू, तो उससे क्या होता है कि हम कोई भी एलिमेंट को ऐसे स्ट्राइक दे सकते हैं, बीच से लाइन खींच सकते हैं। अगर आपको और प्रॉपर्टीज़ देखनी है, तो अंडरलाइन हमने देखा, लाइन थ्रू देखा, ओवरलाइन में एक बार दिखा देता हूँ। ओवरलाइन मतलब ऊपर से लाइन आता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी। ये बेसिक प्रॉपर्टीज़ है, पर ये बहुत यूज़फुल रहती है क्रिएट करने में वेबसाइट को। वैसे ही टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म भी एक प्रॉपर्टी है। टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म की वैल्यूज है अपर केस, लोअर केस एंड कैपिटलाइज। तो इसको अगर मैं यहाँ पे करके दिखाऊँ, तो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को मैं बोलूँगा अपर केस, तो ये सारे जो लेटर्स हैं उसको उसने अपर केस कर दिया। अगर मैं लोअर केस बोलता हूँ तो लोअर केस हो जाएगा। अगर कैपिटलाइज बोलते हैं तो फर्स्ट वर्ड जो है वो कैपिटल हो जाएगा। मतलब अगर मैं इसमें दिस इज हेडिंग बोलूँगा, तो आप देखेंगे कि T कैपिटल है, I कैपिटल है, H, तो हर वर्ड का फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल हो जाएगा। तो ये होता है टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी। ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसका रेफरेंस मिल जाता है बहुत सी जगह पे। बस आपको ये पता होना चाहिए कि क्या हम कर सकते हैं, तो क्या हम कर सकते हैं और कैसे हम कर सकते हैं, तो आप सर्च करके भी वो वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं, राइट। उसके बाद में टेक्स्ट स्पेसिंग के बारे में हम समझते हैं। टेक्स्ट स्पेसिंग क्या होता है, इसमें है ना टेक्स्ट इंडेंट प्रॉपर्टी रहती है,
जिससे हम स्पेसिंग दे सकते हैं पैराग्राफ को, वैसे ही लेटर स्पेसिंग भी रहती है। तो इसको हम एक बार करके देखते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा टेक्स्ट इंडेंट 3 पिक्सल, इसको मैं 30 पिक्सल देता हूँ। तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे स्पेसिंग आ रही है, राइट। पैराग्राफ में एक स्पेसिंग आ रही है। जैसे अगर इसको मैं ब्रेक करके एक और लाइन लिखता हूँ यहाँ पे, दिस इज नेक्स्ट लाइन 2, तो आपको समझ में आ रहा होगा। इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखो, फर्स्ट जो लाइन है ना, यहाँ पे सिर्फ इसमें यहाँ पे हमको जितनी स्पेसिंग चाहिए वो मिल गई 30 पिक्सल की। फिर नेक्स्ट लाइन उसने प्रॉपरली अपनी जगह से लिया। तो ये होता है पैराग्राफ में, जब हम पैराग्राफ लिखते हैं ना, जो जनरली वहाँ पे ये यूज़ किया जाता है ऐसे। यहाँ पे इसको पैराग्राफ देना पड़ेगा, तो ये पैराग्राफ प्रॉपर हो जाता है टेक्स्ट इंडेंट प्रॉपर्टी से। वही अगर मैं यहाँ पे लेटर स्पेसिंग देता हूँ 2 पिक्सल की, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हर लेटर के बीच में स्पेसिंग आ गया 2 पिक्सल का। अगर मैं 20 पिक्सल देता हूँ तो देखो दूर हो जाता है। तो ये होता है लेटर स्पेसिंग, ठीक है। उसके बाद में रहता है लाइन हाइट प्रॉपर्टी। अब इसका मतलब क्या होता है लाइन हाइट का, कि इन दो लाइंस के बीच में का जो डिफरेंस है, मतलब इन दो लाइन के बीच में मुझे स्पेसिंग देना है, तो वो कैसे देंगे, लाइन हाइट 2 पिक्सल, तो नहीं हो रहा है, 3 पिक्सल, वो भी नहीं हो रहा है। अगर मैं सिर्फ वैल्यू देता हूँ तो ये वर्क कर रहा है। तो ये हमें नोटिस करना है कि यहाँ पे पिक्सल वर्क नहीं कर रहा है प्रॉपरली। तो 1 अगर दूंगा तो इस तरीके से दिखेगा, 2 दूंगा तो स्पेसिंग 2 लाइन की आ जाएगी, 3 देंगे तो 3 लाइन की स्पेसिंग आ जाएगी, ठीक है, लाइन हाइट। फिर आता है वर्ड स्पेसिंग। अब वर्ड स्पेसिंग का मतलब क्या, कि हर वर्ड के बीच में कितनी स्पेसिंग, सिंपल वर्ड स्पेसिंग यहाँ पे देख के देखते हैं, 3 पिक्सल, ठीक है, थोड़ी ज़्यादा देता हूँ मैं 30 पिक्सल, तो हर वर्ड के बीच में 30 पिक्सल का स्पेस आ गया। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट की स्पेसिंग प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर सकते हैं। वाइट स्पेस प्रॉपर्टी, इसको भी यूज़ करके देखते हैं, नो रैप वाइट स्पेस, नो रैप। इससे क्या होगा, सबसे पहले मुझे वर्ड्स को प्रॉपर करना होगा और यहाँ से ब्रेक रिमूव करना होगा, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो दिस इज़ हेडिंग 1 है, यहाँ पर ये बॉक्स ख़त्म हो गया है, पर फिर भी वो उसको रैप नहीं किया, मतलब ये जो है ना ऑटोमेटिक न्यू लाइन में आ जाना चाहिए ना, ये बॉक्स के बाहर जा रहे हैं, तो यहाँ पे स्क्रॉल हो जा रहे हैं। तो ये कैसे करेंगे, हम रैप अगर कर देंगे तो नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ लाइन हाइट ज़्यादा दी है, तो इसीलिए वो ऐसा दिख रहे हैं। अब दिस इज़, इसके आगे जो भी वर्ड रहेगा ना, ये स्क्रॉल नहीं होगा अभी आगे, यहाँ पे इसके नेक्स्ट लाइन में वो आ जाएगा। लेकिन अगर मैं नो रैप लिखता हूँ तो रैप नहीं करेगा उसको न्यू लाइन में, तो ये भी एक बेटर अप्रोच है यूज़ करने का इसको। उसके बाद में रहती है टेक्स्ट शेडो प्रॉपर्टी। इसका मतलब क्या है कि शेडो देना है, मतलब ऐसे इस तरीके से अगर हमें कोई कलर देना है उसको शेडो ऐसे, तो उस केस में टेक्स्ट शेडो प्रॉपर्टी यूज़ की जाती है। अब ये वैल्यूज़ कौन सी वैल्यूज़ हैं, तो जैसे अगर मैं सपोज़ इसको 0 पिक्सल देता हूँ, या फिर सपोज़ इसको मैं 44 पिक्सल देता हूँ, तो आपको दिख रहा होगा कि है ना ये जो शेडो यहाँ से चालू हुई, हमें कहाँ से शुरू करना था, दिस से। तो ये जो वैल्यू है ना, ये कहाँ से शुरू करना है वो बता रही है। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे 20 दे दूँ, तो ये शेडो यहाँ पे आनी चाहिए थी, पर ये नीचे आ रही है, तो ये किससे आइडेंटिफाई हो रहा है, इस वैल्यू से। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि ये एक्स वैल्यू है और ये वाई वैल्यू है, कहाँ से एक्स डायरेक्शन में शुरू करना है और ये वाई डायरेक्शन में शुरू करना है। और ये 7 पिक्सल क्या है, अगर मैं इसको 70 दे देता हूँ, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे ओवरले होता है, मतलब अगर मैं इसको 2 पिक्सल देता हूँ तो इस तरीके से दिख रहा है, मतलब ये जो लाइन है, इस लाइन को कितना शेडो देना है उसका इंडिकेशन ये वैल्यू देती है। जितना कम मैं दे रहा हूँ उतना क्लैरिटी हमें विजिबल हो रहा है यहाँ पे। क्या माइनस में दे सकते हैं, माइनस में गायब हो जाएगा, 0 पूरा सेम टू सेम वो दिख रहा है, राइट। और यहाँ पे अगर हम 10 देते हैं तो पूरा इनविजिबल हो जा रहा है, और जैसे ही मैं 11 करता हूँ या फिर 20 करता हूँ तो फेड होते जाएगा, मतलब धीरे धीरे जितनी वैल्यू बढ़ रही है उतना वो फेड होते जा रहे हैं, राइट। तो ये होता है टेक्स्ट शेडो प्रॉपर्टी। उसके बाद में आता है फॉन्ट फैमिली। फॉन्ट फैमिली का मतलब क्या है कि जैसे हमें कोई फॉन्ट चेंज करना है, इस फॉन्ट में हमें अच्छा नहीं लग रहा है तो हम दूसरा फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, तो उसके लिए यूज़ करते हैं हेल्वेटिका। जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे codeify.com है ना, इटैलिक फॉर्मेट में लिखा है, और फॉन्ट स्टाइल ये होता है फॉन्ट स्टाइल। जैसे ये इटैलिक में लिखा है ना, ये हो गया फॉन्ट स्टाइल। जैसे हम इसको इटैलिक, बोल्ड, नॉर्मल और ऑब्लिक ये वैल्यूज़ भी दे सकते हैं। और फॉन्ट फैमिली मतलब क्या होता है कि सी को मैं किस तरीके से लिखूं। अगर मुझे सी को
ऐसे लिखना है या ऐसे लिखना है या फिर सी को मुझे कर्सिव राइटिंग में लिखना है। तो ये जो है ना, ये रहते हैं फॉन्ट। जैसे ए को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, बहुत सारे लोग ए को ऐसे लिखते हैं, कोई रोबोटिक तरीके से लिखता है, कोई ए को ऐसे लिखेगा, कोई ए को इस तरीके से लिखेगा, राइट। तो ये जो वे ऑफ राइटिंग है ना, ये डिसाइड करता है हमारा फॉन्ट फैमिली। तो इसके भी बहुत सारी वैल्यूज़ रहती है। ये कैसे यूज़ करना मैं आपको बताता हूँ। फॉन्ट फैमिली के लिए आपको इस पैराग्राफ को पहले हम रीसेट कर देता हूँ जूम, और यहाँ पर क्या करता हूँ मैं, फॉन्ट फैमिली अगर मैं यूज़ करता हूँ हेलवेटिका, तो देखो आप लिखने का तरीका बहुत बदल गया। पहले का ये था, अगर आप नोटिस करेंगे ध्यान से तो H को अगर आप देखेंगे ना तो अलग तरीके से लिखा है, T बहुत अलग तरीके से लिखा है, लेकिन जब मैं ये ऐड कर देता हूँ ना फॉन्ट फैमिली, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे स्ट्रेट हो गया। वैसे ही अगर मैं एरियल लिखता हूँ तो ये थोड़ा सा अलग दिखेगा। इस तरीके से बहुत सारी वैल्यूज़ रहती है यहाँ पे, जनरली यूज़ करते हैं हेलवेटिका, ठीक है। इसके बाद में आपको मुझे बताना है फॉन्ट स्टाइल। अब फॉन्ट स्टाइल की हमने वैल्यूज़ देखी इटैलिक, तो ये हो गया इटैलिक। अब इसको बोल्ड करना है तो बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। अब हमको इसको ऑब्लिक करना है तो ऑब्लिक हो जाएगा। और कौन सी प्रॉपर्टी थी, और कौन सी वैल्यू थी, नॉर्मल, ठीक है। तो ये होता है फॉन्ट स्टाइल। इसके बाद में रहता है फॉन्ट वेट। फॉन्ट वेट में हम बोल्ड भी दे देंगे तो वो बोल्ड दिखेगा प्रॉपरली। अगर मैं यहाँ पे वैल्यू देना चाहूँ तो वैल्यू भी दे सकता हूँ। अभी ये वर्क नहीं करेगा। जैसे मैंने अगर इसको 200 दिया तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये बहुत लाइट हो गया। अब ये 201 क्यों नहीं लिया इसने। अगर मैं 201 देता हूँ तो ये क्या है, ये फिक्स्ड वैल्यूज़ है फॉन्ट वेट की। तो अगर मैं इसको, और कौन सी वैल्यूज़ थी, बोल्ड, नॉर्मल, लाइटर, बोल्डर, ठीक है, ये वाली वैल्यूज़ यूज़ करके देखते हैं अपन। लाइटर तो लाइट हो गया, बोल्डर तो बोल्ड हो गया, ठीक है। अब आप यहाँ तो ये फॉन्ट फैमिली यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे ना आप गूगल फॉन्ट्स भी सर्च कर सकते हैं। उसमें क्या होगा, आपको और फॉन्ट्स के बारे में समझ में आएगा कि और कौन से फॉन्ट्स रहते हैं दुनिया में। तो यहाँ पे है ना हर फॉन्ट का स्टाइल दिया हुआ है। जैसे आपको अगर इस लैंग्वेज में लिखना है तो इस तरीके से, ठीक है। तो ये बहुत सारे फॉन्ट्स अवेलेबल हैं, इसमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं गूगल फॉन्ट्स की मदद से। आपको बस एक चीज़ करना होगा, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल ये वाला फॉन्ट हमें यूज़ करना है, ठीक है। इस पर मैं क्लिक करूँगा, सिलेक्ट रेगुलर फॉन्ट, ठीक है। क्या किया मैंने यहाँ पे, इस पर सिलेक्ट किया मैंने। देखो एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ, इसको पहले छोटा कर देता हूँ इस तरीके से। यहाँ पे सिलेक्ट किया मैंने, यहाँ पे आपको सिलेक्ट का ऑप्शन दिखेगा। ये अलग अलग तरीके से ये फॉन्ट लिखा हुआ है, ठीक है। ये लाइट में लिखा हुआ है, ये बोल्ड में लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि अलग अलग वे से लिखा है। आपको जो भी स्टाइल चाहिए ना, आप यहाँ से सिलेक्ट करके, जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको ये ऊपर बटन दिखेगा व्यू सिलेक्टेड फैमिलीज का, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे उसकी ना जो भी स्टाइलिंग है वो आपको यहाँ पे आ गई। तो ये जो लिंक है, ये लिंक आपको अपने हेडिंग टैग में ऐड कर देना है सबसे पहले, ये काम आपको करना है। उसके बाद में आपको फॉन्ट फैमिली कैसे यूज़ करना है वो नीचे आपको प्रॉपर्टी दी है। फॉन्ट फैमिली हम ये दो प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे ये वाली प्रॉपर्टी लिखूँगा तो इस तरीके से वो दिख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि फॉन्ट वेट कितने दिए हैं। यहाँ पे 300 दिया है ना, तो मैं यहाँ पे फॉन्ट वेट को 300 यूज़ कर सकता हूँ। फॉन्ट वेट को मैं 300 यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। अगर आपको जैसे अगर 1 यूज़ करते हैं तो इस तरीके से। अगर आपको और बोल्ड में चाहिए तो आप ये वाला यूज़ करेंगे, 900 वाला। और इसको पूरा फिर से कॉपी करना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे 300 और 1 वैल्यूज़ है बट हमें पूरी चाहिए। तो इसको पूरा रिमूव करो एक बार और यहाँ से ऐड करो। और फॉन्ट वेट यहाँ पे 900 अब हम यूज़ कर सकते हैं। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये फॉन्ट वेट जो है ये बोल्ड हो गया। तो आपको जो भी फॉन्ट चाहिए यहाँ से आप गूगल फॉन्ट सर्च करके, सिलेक्ट फॉन्ट यहाँ पे नीचे दिए रहते हैं, जो भी फॉन्ट चाहिए उसको यहाँ से आप रिमूव करना है तो रिमूव भी कर सकते हैं। और यहाँ पर उसकी लिंक आ जाती है, ये लिंक आपको ऐड करना है और किस तरीके से यूज़ करना है स्टाइल टैग में, वो यहाँ पे लिखा है। ये होता है फॉन्ट फैमिली के बारे में। अब जो ये फॉन्ट वेरिएंट है,
तो इसको इसका मतलब है नॉर्मल और स्मॉल कैप्स। तो बेसिकली ये सिंपल है, जैसे अगर मैं लिखता हूँ फॉन्ट वेरिएंट स्मॉल कैप्स, तो देखेंगे कि ये कैपिटल में ही है सब चीज़ें, बट स्मॉल स्मॉल साइज़ में, फॉन्ट साइज़ छोटा है उसका। सिमिलरली अगर मैं इसको नॉर्मल देता हूँ तो ये नॉर्मल तरीके से होगा, बाय डिफ़ॉल्ट नॉर्मल ही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप फॉन्ट फैमिली को यूज़ कर सकते हैं। फिर आता है हमारा ट्रांजिशन प्रॉपर्टी। अब हमें ना एनिमेशंस भी कभी कभी ऐड करने पड़ते हैं, तो किस तरीके से एनिमेशंस को ऐड किया जाता है उसके बारे में समझते हैं। इस डिव को मैं स्टाइल को कॉपी करता हूँ, ठीक है, ये मैं रिमूव कर देता हूँ पूरा। अब ये जो हमारा डिव है, अगर मैं इस पेन कर्सर लेके जा रहा हूँ तो आपको ये एनिमेशन विजिबल होगा। अब मैं हेडिंग रिमूव कर देता हूँ ताकि ये देखो ये कैसे हो रहा है। हमने ना होवर प्रॉपर्टी के बारे में स्टडी किया था पिछले एपिसोड में, वहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि कोई भी एलिमेंट पे अगर मुझे कर्सर लेके जाना है तो उसकी कोई स्टाइल चेंज करना है तो उसके लिए हम होवर प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं। होवर सिलेक्टर बेसिकली इसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। जनरल सिलेक्टर्स अगर आपको याद होगा तो हमने देखे थे। इसमें है ना क्या हो रहा है, जब भी कर्सर इसके ऊपर आ रहा है तो इसकी हाइट हम बड़ी कर दे रहे हैं, हाइट हम कर दे रहे हैं 150 और विड्थ इसकी 300 पिक्सल। तो क्या हो रहा है, उससे वो एनिमेशन दिख रहा है। वैसे ही यहाँ पे ओरिजिनल जो हाइट है बॉक्स की, इसको अभी के लिए मैं रिमूव कर देता हूँ। ओरिजिनल हाइट 100 पिक्सल है जो अभी यहाँ दिख रही है, 100x100 का, ठीक है, और बैकग्राउंड कलर हमने दिया है। अब जैसे ही मैं कर्सर लेके जा रहा हूँ तो अभी आपको दिख रहा होगा कि जैसे ही कर्सर ला रहा हूँ ना तो ये थोड़ा एनिमेशन अजीब सा हो रहा है, यानी फास्ट हो रहा है बहुत। तो इसको स्मूथ करने के लिए हमें ये प्रॉपर्टी यूज़ करनी पड़ती है, ट्रांजिशन। ट्रांजिशन विथ 2 सेकेंड, कितने सेकेंड में हमें ट्रांजिशन करना है तो उसका ये आइडेंटिफिकेशन यहाँ पे मिलता है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे विड्थ को मेरे को 2 सेकेंड में बड़ा करना है और हाइट को 2 सेकेंड में। अगर मैं 20 सेकेंड लिख दूँ तो विड्थ तो बड़ी हो गई, लेकिन जो हाइट है ना आप नोटिस करेंगे तो धीरे धीरे हो रही है, क्योंकि उसका टाइमर जो है बहुत बड़ा है ना, 20 सेकेंड उसको हाइट बड़ी करने में वेट करना पड़ेगा, ठीक है। ये एक में ही है ऐसा, विड्थ को अगर मैं 1 सेकेंड देता हूँ और हाइट को 2 सेकेंड, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि विड्थ बहुत जल्दी हो गई और हाइट बड़ी हो रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रांजिशन प्रॉपर्टी को आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें है ना फंक्शंस है, मतलब किस तरीके से आपको एनिमेशन दिखाना है। इजी होना चाहिए, ये उसके टाइप्स हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको कैसे यूज़ करते हैं वो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शन अगर मैं यूज़ करूँ यहाँ पे, इसको मैं अगर दे देता हूँ ईज, तो ये बहुत स्मूथनेस लेके आएगा, ठीक है। और वही अगर मैं इसको 2 सेकेंड दे देता हूँ और इसको, अब आप ये एक एक प्रॉपर्टी ट्राई कर सकते हैं, आपको समझ में आ रहा होगा कि बहुत स्मूथनेस जो है ना वो उसका डेफिनेशन ये डिसाइड करता है ट्रांजिशन। तो ये आप एक एक वैल्यू ट्राई करेंगे तो आपको समझ में आएगा। ट्रांजिशन डिले भी आप कर सकते हैं, जिस तरीके से यहाँ 2 सेकेंड हो रहा है ना वैसे ही यहाँ पर आप ट्रांजिशन डिले भी कर सकते हैं, मतलब और स्लो करना है या फास्ट करना है उसके बेसिस पे आप डिसीजंस ले सकते हैं। जैसे 1 सेकेंड मैंने दे दिया तो ये जो ट्रांजिशन हो रहा था ना, ये ईज वाला, सपोज इसको ईज कर देता हूँ तो ये थोड़ा रुक के करेगा, डायरेक्ट नहीं हो रहा। जैसे मैंने यहाँ पे होवर प्रॉपर्टी किया तो डायरेक्ट हो रहा है ना। अगर मैंने डिले डाला तो जितना डिले मुझे करना है, मतलब इसके ऊपर अब मैंने कर्सर लाया, अब 20 सेकेंड बाद ये मूव करेगा। सपोज यहाँ पे मैं 3 सेकेंड देता हूँ तो 3 सेकेंड के बाद में ये एनिमेशन होगा। तो ये डिफाइन करता है ट्रांजिशन डिले, ठीक है। अब ट्रांसफॉर्म के बारे में समझते हैं, ट्रांसफॉर्म क्या करेगा। अब ट्रांजिशन तो हमने देख लिया 2 सेकेंड और हाइट 20 सेकेंड, अभी ट्रांसफॉर्म क्या करता है इसको भी समझ लेते हैं। जैसे इसी के आगे बस मैंने ट्रांसफॉर्म ऐड कर दिया 2 सेकेंड, कुछ हुआ, इसको पहले मैं डिले को हटा देता हूँ, कुछ हुआ। लेकिन अगर मैं ट्रांसफॉर्म को यहाँ पे यूज़ कर देता हूँ होवर प्रॉपर्टी में, कि जैसे ही होवर हो तो ये 180 डिग्री घूमना भी चाहिए, ठीक है। तो ये कौन बताएगा, ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी, कि भाई इतना रोटेशन हमको होना। इस तरीके से आप ये कर सकते हैं। इसके बाद में रहती है CSS की आउटलाइन स्टाइल्स। अब आउटलाइन मतलब क्या, जैसे बॉर्डर्स रहती है तो उस तरीके से आउटलाइन रहती है। अब इसी में ही मैं आउटलाइन अगर दे दूँ डॉटेड, तो आपको दिख रहा होगा कि डॉटेड बॉर्डर आ गई, ठीक है। अगर मैं डैश देता हूँ तो डैश बन गए। फिर उसके बाद में सॉलिड है, डबल है और नन है, ठीक है।
अब सॉलिड अगर यूज़ करते हैं तो इस तरीके से होती है, डबल यूज़ करें तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे डबल, यहाँ पे डबल हो गया, ठीक है, और हिडन और नन एक ही हो गया। जैसे नन किया तो बॉर्डर वहाँ से रिमूव हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा आउटलाइन विड्थ। अब इसकी वैल्यूज जो है थिन, मीडियम और थिक, ठीक है। जैसे इसको मैं ना डैश दे देता हूँ तो आपको बेटर समझेगा। आउटलाइन विड्थ अगर थिन देता हूँ तो इस तरीके से दिख रही है थिन, अगर मैं थिक देता हूँ तो थिक का जो पिक्सल है वो इस तरीके से हो गया, ठीक है। और कौन सी वैल्यूज़ है, मीडियम, मीडियम अगर देता हूँ तो मीडियम थोड़ी स्मॉल बॉर्डर आएगी, और इसको ही अगर मैं डबल दे देता हूँ ना तो ये आपको समझ में आ रहा होगा कि डबल मतलब क्या होता है। इसको मैं 200 पिक्सल दे देता हूँ तो यहाँ पे ना दो बॉर्डर आ गई है लाइन बाय लाइन इस तरीके से, तो इसको बोलते हैं डबल। और अगर आपको कस्टम साइज़ देना है तो वो भी आप दे सकते हैं। कस्टम साइज़ मतलब यहाँ पे 30 पिक्सल अगर मैंने दे दिया तो आप कस्टम भी वहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये होता है आउटलाइन, CSS की आउटलाइन प्रॉपर्टी किस तरीके से यूज़ की जाती है। अब हम है ना आइकन्स के बारे में समझेंगे कि वेबसाइट पे आइकन्स को कैसे ऐड करते हैं। आइकन्स मतलब ये जैसे आइकन है, ये आइकन है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आपको ना ये फॉन्ट ऑसम की लाइब्रेरी को हेडिंग में ऐड करना पड़ेगा। इसको बोलते हैं फॉन्ट ऑसम। और यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे ना, यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे fontawesome.com/icons तो यहाँ आइकन्स में आपको जो भी आइकन चाहिए ना आप सर्च कर सकते हैं। जैसे क्लिक करूँगा मैं आइकन्स पे और यहाँ पे मैं लिखूँगा होम, तो आपको होम से रिलेटेड जितने भी आइकन्स रहेंगे वो यहाँ पे आपको विजिबल हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें पेड भी रहते हैं, फ्री भी रहते हैं, तो हम फ्री पे क्लिक करेंगे तो ये सारे फ्री आइकन्स हैं। ये जो लाइन है ना इसको मत यूज़ करना, स्टार्ट यूजिंग को यहाँ पे क्लिक करना इस लाइन पे, तो ये कॉपी हो जाता है। और यहाँ पे आपको जहाँ पर भी वो आइकन यूज़ करना है बस उसको वहाँ पे HTML की तरह पेस्ट कर देंगे तो आइकन विजिबल हो जाएगा। बट विदाउट ये लाइन ये नहीं चलेगा, क्योंकि ये लाइब्रेरी CSS की है, ये CSS है फॉन्ट ऑसम, किसी ने क्रिएट किए हुए आइकन्स तो उनको अगर यूज़ करना है तो ये लाइब्रेरी यहाँ पे लिंक एक्सटर्नल CSS बोलेंगे हम इसको, यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। अब सपोज़ आपको कोई दूसरा आइकन चाहिए, जैसे स्टार बोलूँगा मैं, ठीक है, तो यहाँ पे स्टार के सारे आइकन्स आ गए जो फ्री है। अब इसको यहाँ पे क्लिक करूँगा तो फ्री, यहाँ पे अगर आपको दूसरा वर्जन चाहिए तो ये प्रो वर्जन है, ये आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, ये फ्री है तो यहाँ पे आप यूज़ कर पाएंगे, तो फ्री वाला यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं डालूँगा स्टार तो ये स्टार आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप आइकन्स को भी यूज़ कर सकते हैं फॉन्ट ऑसम की मदद से। बस आपको ये लाइब्रेरी ऐड करना है, ये लाइब्रेरी मैं आपको मेल कर दूँगा अगर आपको नीड है तो, या फिर आप सर्च करके भी ये कर सकते हैं। और यहाँ से आइकन्स में जाके आपको जो भी आइकन चाहिए यहाँ पे टाइप करेंगे तो आ जाएंगे, ठीक है। तो आई होप कि आज हमने जितनी भी प्रॉपर्टीज़ देखी है CSS की और किस तरीके से हम आइकन्स वेबसाइट में ऐड करते हैं, ये सारी चीज़ें अब हमने कवर कर ली है। नेक्स्ट एपिसोड में हम एंगुलर के बारे में और थोड़ा डिटेल में समझेंगे कि किस तरीके से कंपोनेंट्स क्रिएट करके उसमें वेब पेज क्रिएट करके उसको रन कैसे करते हैं। और जो एक मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था व्हाट इज़ एंगुलर का, उसके आगे की स्टेप्स क्या क्या है तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू फॉर वॉचिंग।